अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हो साहब दोस्त, खैरियत से हो? माशाल्लाह मेहमान आए खुशाब से और भाइयों ने माशाल्लाह बकरे और बकरियां खरीदी हैं। प्योर गुलाबी ब्रीडर माशाल्लाह आपके सामने है और बकरियां भी आपके सामने हैं। और ये बकरियां हैं, कुछ ये भी बकरा खड़ा हुआ है, ये बकरियां माशाल्लाह, इनके बच्चे भी मौजूद हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़बरदस्त मज़ा है जी माशाल्लाह। भैया हैं खुशाब से और इनकी बात भी करवाते हैं। वीडियो को अंत तक देखें, लाइक कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। सजावल गोट फार्म पे आपको कौन सा जानवर है जो नहीं मिलता? इधर गाय मिलती है, भेड़, बकरियां, भैंसें, बछड़ियां, बछड़े, बकरियां, बकरे, हर नस्ल का जानवर मिलता है अल्हम्दुलिल्लाह सजावल गोट फार्म पर। आपको सिर्फ एक बार विजिट करना पड़ेगा इंशाल्लाह ताला और इधर अपनी मर्जी से चुन चुन के जानवर खरीदारी करें। बकरे को छोड़ दें, आप 2 बच्चे उठा कर आए जो वो है नीचे माशाल्लाह, बच्चे भी हैं बकरियों के। ये होते हैं नस्ल माशाल्लाह बढ़ने वाला काम है माशाल्लाह। माशाल्लाह ये सिर्फ रिज़्क़ के हलाल है, बरकत वाला काम है माशाल्लाह। इसमें माशाल्लाह हर 6 माह बाद 2 बच्चे माशाल्लाह। उठाओ यार 2 बच्चे, दोनों ऊपर उठाओ। हर 6 माह बाद 2 बच्चे होते हैं माशाल्लाह। ये 2 बच्चे एक बकरी के हैं माशाल्लाह। और ये ब्रीडर है माशाल्लाह। ये बकरियां हैं, दूध भी देखें, ये बड़े बच्चे इसी बकरी के हैं दोनों अल्हम्दुलिल्लाह। ये जितने भी जानवर लेंगे आप 6 महीनों के अंदर अंदर आप जितना इन्वेस्ट किया हुआ पैसा आपका वापस आएगा इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, कैसे हैं आप साहब? ठीक हो दोनों भाई? कहाँ से आए हुए हैं? खुशाब कौन सी जगह से? शहर नली, उधर से आए हैं। और कोई प्यार मोहब्बत मिला है भाईजान इधर प्राइस वगैरह में? बहुत मजा है विजिट करके, माशाल्लाह। प्राइस वगैरह में मज़ा आया? जो सोच कर आए भाई वो उससे अच्छा हुआ है। अच्छा, कोई टेंशन वगैरह इधर तो नहीं है? अच्छा, इतने कितना तादाद में जानवर दोस्तों को मिल सकते हैं इधर? कुछ 100-200 जानवर ले मिल जाएगा हमारे पास इधर? जितने लाड़ें खड़ी हुए जानवर देखे आप लोगों ने? हाँ जी अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला आपके नसीब, आप राज़ी जा रहे हो ना दोनों भाई? चले अल्लाह ताला आपके नसीब करें माशाल्लाह। ये देखें जी 2 ब्रीडर भी है माशाल्लाह, ये बकरियाँ भी है, गब्बन भी है, खाली भी है माशाल्लाह, बच्चे भी हैं। और इसी तरह माशाल्लाह लाड बनना। कितने जानवर हुआ टोटल? बच्चे सुमायत 18, वो 2 बच्चे 7, उससे अलावा? अच्छा माशाल्लाह, ये देखें जी माशाल्लाह। वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें।